सर ऐसा है कि मैं 1.5-2 साल से जीना चलता हूँ तो घुटनों में बहुत दर्द होती है, आवाज़ टाइप की आती है, कट कट की आवाज़ आती है जी। अच्छा, जो हमारे घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है, ये जब आती है जब घुटनों को साइनोवियल फ्लूइड जो होते हैं या घुटनों की ग्रीस या चिकनाई ये कम होने लगती है ना। क्षमता से ज़्यादा वजन उठाना या भारी वजन होने की वजह से ऐसा होता है। फिर जो है कोई घुटने में चोट वगैरह, जीना कितने ज़्यादा है वहाँ पे ऊपर, मान के चलिए 50। हाँ, तो उसकी वजह से थोड़ा सा दिक्कत आई हुई है। आपका एक्सरे देखते हैं और एक्सरे के बाद फिर इसको बताते हैं घुटने में कट कट की आवाज़ क्यों आती है। मेरे सभी साथियों को मैं बताऊंगा, यदि वो अपना एक्सरे करा रहे हैं तो एक्सरे में देखें क्या उनके अंदर साइड गैप या बाहर साइड गैप जो है बढ़ रहा है या घट रहा है। सेम दोनों घुटने में पोजीशन होती है, साथ ही साथ इसके जो एजेस हैं, किनारे के पॉइंट हैं, वो क्या तीखे हैं क्या। अगर वो तीखे हो रहे हैं इसका मतलब है घुटने में कैल्शियम की कमी है, घुटने में जो है चिकनाई की कमी है। तो चिकनाई को बढ़ाने के लिए आप घुटने पे बहुत ही बढ़िया सिंपल सा तेल, सरसों का तेल, तिल्ली का तेल या महानारायण या महाविषगर्भ तेल का प्रयोग कर सकते हैं।